इस बात को ध्यान से सुनना मेरे दोस्त। फर्स्ट, चाबी से खुला ताला हमेशा सबके काम आता है, जबकि हथौड़े से टूटा ताला कभी काम नहीं आता। इसी तरह अपने रिश्तों को बुराई के हथौड़े से तोड़े नहीं, बल्कि अच्छाई की चाबी से खोले। सेकंड, जो आपकी बुराई करते हैं उन्हें बुराई करने दे, क्योंकि बुराई वही करते हैं जो बराबरी नहीं कर पाते। वो चाहते हैं कि आप जैसा बन जाए, लेकिन नहीं बन पाते, क्योंकि आप में और उनमें जमीन आसमान का फर्क है। थर्ड, ये दुनिया किसी की सगी नहीं है मेरे दोस्त। लोग गर्मी आने पर सूरज को बुरा बोलते हैं और ठंड आने पर हवाओं को। इसलिए कोई कितना भी बुरा बोले, अपने दिल में यकीन रखो,